अगर कोई बंदा खाना खाए और खाना खाकर अल्लाह का शुक्र अदा कर दे और कह दे कि या अल्लाह तेरा शुक्र, तो अल्लाह ताला को अपने बंदे की ये अदा इतनी पसंद आती है, इतनी पसंद आती है कि अल्लाह ताला उसे एक रोज़े का सवाब अता फरमा देता है। बंदा खाना खा गया, बस अल्लाह का शुक्र अदा किया, तो अल्लाह का शुक्र अदा करने पर अल्लाह ताला को ये अदा इतनी पसंद आई कि एक रोज़े का सवाब दे दिया।